Unacademy. Let's crack it. Sorry. Let me tell you some facts about sneezing. Whenever you sneeze, जो sneeze होती है वो 100 miles per hour की स्पीड से ट्रैवल करती है. That is roughly equal to the speed of a cyclone. Then वैसा impact क्यों नहीं प्रोड्यूस होता? This is because जो वॉल्यूम ऑफ एयर है that is comparatively less. जब आप स्नीज करते हैं तो 40,000 ड्रॉपलेट्स निकलती है जो 5 फीट के एरिया को कवर करती है. Whenever you sneeze, आपका जो आईलिड्स है अपने आप बंद हो जाते हैं. ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसीलिए होता है ताकि इतना ज़्यादा प्रेशर बॉडी में जनरेट हो रहा है कि अगर आईलिड्स बंद नहीं होती हैं तो आईबॉल्स पॉप आउट कर जाएंगी. जब भी आप सोते हैं देन यू डोंट स्नीज. वाई? बिकॉज नर्व जो स्नीजिंग को ट्रिगर करती है दैट इज ऑल्सो स्लीपिंग दैट टाइम. सो स्टूडेंट्स, हैप्पी स्नीजिंग.